पापा पापा मुझे चीजी दिला दो प्लीज, मुझे बहुत भूख लगी है, नहीं तो मैं शाम को खाना नहीं खाऊंगा, मैं रोने लग जाऊंगा, प्लीज मुझे दिला दो। मैं रो रहा हूँ। चल ठीक है, चीजें ले लेना, बस रोई मत, चुप हो जा। चलो गाड़ी में बैठो और अच्छे से चलना। चलो ढींढ वाह, मैं चीजें लेने जा रहा हूँ, मुझे बहुत मजा आ रहा है। वाह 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 वाह, अरे वाह वाह, इतनी सारी चीजें, ये चीजें कौन बेच रहा है? अरे ये चीजें तो पिंकू बेच रहा है, ये चीजें तो पिंकू बेच रहा है। वाह क्या क्या है देखते हैं। वाह चिप्स है, कुरकुरे हैं और टॉफियां हैं, चॉकलेट है, लॉलीपॉप है। वाह चलो चलो ये सब मैं मेरे दोस्तों के लिए ले लेता हूँ। वाह चलो पिंकू को पैसे देते हैं। वाह चलो पिंकू 50 रुपए लो और हमें ये सारी और हमें ये सारी चीजें दे दो, ये सारी कुरकुरे हमें दे दो, अच्छे से पकड़ो पैसे को। वाह वाह पिंकू ने पैसे ले लिए हैं, लगता है ये अपन को चीजें दे देगा। वाह चलो अच्छे से पकड़ो, छोड़ो मत, पैसे हैं, पैसे को छोड़ते नहीं है। चलो चलो चीजें ये सारी ले लेते हैं। वाह लॉलीपॉप को यहाँ रखो, दूसरी लॉलीपॉप को भी यहाँ रख दो। अरे ये तो गिर गई, चलो चलो अच्छे से रखो, ऐसे नहीं रखते। चलो वाह लॉलीपॉप मिल गई, टॉफियाँ भी रख देते हैं। टॉफी तो मुझे बहुत अच्छी लगती है मम्मा, टॉफी मेरी फेवरेट है, टॉफी को तो मैं छोड़ता ही नहीं हूँ। चलो चलते हैं, मेरे दोस्तों को देते हैं। चलो मेरे दोस्त कहाँ हैं, देखते हैं। अरे बेबी बेबी क्या कर रहा है? बेबी तो जूस पी रहा है, फ्रेश मैंगो जूस पी रहा है। वाह ये तो बेबी दूध गटागट पी रहा है, किसी से बात ही नहीं कर रहा, अकेला अकेला पी रहा है। और ये बेबी क्या कर रहा है? अरे ये तो दूध पी रहा है। ओह नो, ये तो खाली कर दिया दूध की बोतल को। वाह इधर कौन है? इधर तो डॉगी है। डॉगी को भूख लगी है क्या? डॉगी को क्या खिलाए? डॉगी को चलो टॉफी खिला देते हैं। चलो डॉगी टॉफी खा लो, टॉफी खा लो रे बाबा, अच्छे से खा लो। अरे इधर कौन है? इधर तो पिगलू राज है। पिगलू राज, वाह मुझे टॉफी बहुत अच्छी लगती है, थैंक यू मुझे टॉफी देने के लिए। अरे खरगोश, चलो खरगोश को टॉफी खिलाते हैं। वाह वाह वाह, ये क्या दे दिया तुमने? मेरी तो मौज हो गई आज टॉफी खाकर। अरे ये बाघ उधर क्या देख रहा है? ये बाघ तो पिंकू को देख रहा है, पिंकू को खा नहीं सही बाघ। ओ नो, ये तो खाने वाला है। ओ नो, ये तो खोपड़ी में छेद कर दिया। पिंकू तो मर गया। ओ नो, पिंकू को तो छेद हो गया, मर गए दिखता है। अरे मर जाने दे, क्या फर्क पड़ रहा है, वैसे भी बहुत कमा लिया, बहुत खा लिया, मोटा और खा कर। चलो चलते हैं उधर साइड में। हो इधर क्या चल रहा था? इधर तो डॉग अपनी गर्दन को हिला रहा था लगातार। चलो हिलाते रहे। चलो ठीक है, बढ़िया है। वाह इतनी सारी चीजें, ये चीजें कौन बेच रहा है? अरे ये चीजें तो पिंकू बेच रहा है। चलो चलो ये चीजें अपन खरीद लेते हैं, पिंकू को 50 रुपए देते हैं। चलो पिंकू 50 रुपए लो और ये सारी चीजें हमें दे दो, ये मेरे दोस्तों को खिलाऊंगा। वाह बिस्किट तो मैं मछली को दूंगा, मछली बिस्कुट खाओ। वाह बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। वाह खरगोश जूस पी लो। वाह जूस बहुत अच्छा है, वाह बढ़िया। चलो अरे कुरकुरे चिप्स तो मुझे बहुत अच्छी लगती है भैया। वाह ये चिप्स चलो डोरेमोन को दे देते हैं। वाह डोरेमोन चिप्स को पूरा खाना। वाह लॉलीपॉप कौन खाता है? लॉलीपॉप तो छोटा बेबी खाता है, छोटा बेबी। वाह वाह बहुत मीठी चिप्स है, बहुत मीठी लॉलीपॉप है, बहुत मीठी लॉलीपॉप है। भैया तुम भी लॉलीपॉप खाओ। वाह आज मुझे बहुत अच्छी नींद आएगी, इतनी मीठी लॉलीपॉप खाया हूँ मैं आज। चलो मैं पूरी खाऊंगा इसको तो। वाह चलो आगे क्या है? आगे तो टॉफी है, टॉफी तो बंदर मामा खाएगा। चलो बंदर मामा टॉफी खा लो। वाह बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। चलो एक और टॉफी, ये टॉफी तो इस बाघ को दे देते हैं। अरे इसकी तो दांत भी है, ये तो खा जाएगा इसको। वाह बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। चलो आगे क्या है? आगे तो इसमें भी टॉफी है रंग बिरंगी। चलो ये इसको मंकी को दे देते हैं। वाह अरे एक और थैली, इसमें तो कुरकुरे हैं, टोमेटो कुरकुरे, ये तो मुन्नू को दे देते हैं। मुन्नू
तुम ये कुरकुरे खा लेना और घर पर ही रहना, घर का अच्छे से ध्यान रखना, कहीं बाहर मत जाना, कोई आ गया तो बता देना मेरे को, और चाबी अपने साथ रखना, ज़्यादा खेलने मत जाना बाहर, ठीक है? चलो चलो, एक चिप्स इसको दे देते हैं, चलो मुन्नू, एक चिप्स तुम्हारे लिए है, एक तुम्हारी भैया के लिए चिप्स है, चलो चलो, इसको लॉलीपॉप दे देते हैं। वाह, तुम लॉलीपॉप ले लो, वाह वेरी नाइस, वेरी गुड, वाह बहुत बढ़िया लॉलीपॉप है, वेरी नाइस। डॉग क्या कर रहा है इधर? डॉग लॉलीपॉप क्लियर करो, ऐसे नहीं करते, मना नहीं करते, मना नहीं करना चाहिए, मीठी लॉलीपॉप है, मना नहीं करना चाहिए, वेरी गुड। पिगलू राज टोपी क्लियर करो, वाह बहुत बढ़िया, नाइस टोपी, मजा आ गया, बढ़िया सूंघा आज, बढ़िया, वेरी नाइस। वाह एक और चिप्स की थैली, अरे वाह, ये किसको दे, ये किसको दे, किसको दे, किसका नंबर नहीं है यहाँ? अरे इस बेबी का नंबर नहीं है यहाँ, चलो इसको दे देते हैं। वाह, अरे ये तो हंस रहा है, ये तो खुश हो गया, ये बहुत खुश हो गया, ये तो चिप्स की थैली देखकर बहुत खुश हो गया। वाह वेरी नाइस, चलो चलो, अरे ये बेबी तो गिर गया, चलो चलो इसको दूध पिलाते हैं और दूध पिलाकर इसको सुला देते हैं। वाह वाह, दूध पूरा पी गया, मैं अब सोऊंगा, मुझे दूध बहुत अच्छा लगता है, मैं दूध पीता हूँ, मैं ज्यादा कुछ नहीं पीता हूँ। अरे ये तो हंस रहा है, ये तो हंस रहा है, हंसेगा ही, दूध जो पिया है हंसना भी पड़ेगा इसको, दूध तो पिए है भाई, दूध पी लिया मैंने दाब कर। चलो चलो, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अरे ये कंगारू है, ओ नो, ये तो कंगारू उड़ रहा है, ओ माय गॉड, ये तो उड़ता है, ओ नो, ये तो डांस भी करता है, ये किसी को खा नहीं से, ये किसको खाएगा? ओ नो, ये तो बेबी को मम्मी को खा रहा है, ओ नो, ये तो खा गया, बेबी को मम्मी को खा गया। चलो चलो, इस कंगारू को मारते हैं। वाह, वाह, चलो ये मर गया, वाह वेरी नाइस, ये तो मर गया, वेरी नाइस, वेरी गुड। वाह, मेरे पास कितने सारे खिलौने हैं, चैनल को सब्सक्राइब करो, ये सारे खिलौने मिल जाएंगे आपको। वाह वेरी नाइस। अरे ये पिंकू क्या कर रहा है? ये पिंकू तुम भी आ जाओ। अरे नो, पिंकू तो उड़ रहा है, ओ नो, इसमें तो शक्तियाँ है, ओ नो, ये तो उड़ रहा है, ये उड़ता भी है, पर ये बोलता नहीं है किसी से, ये किसी से बोलता नहीं है, पता नहीं क्या पास्ट रख रखा है क्या। अरे मत बोले, कोई बात नहीं, पर चीज़ें अच्छी से बेचना, तो चीज़ें सारी बेच देना, खाने पीने की लॉलीपॉप बेचते रहना, ठीक है? ठीक है।